नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल DIY रिपेयर्स में। आज हम लोग डिस्को लाइट के बारे में जानेंगे और उसे बनाने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, मेरे हाथ में एक डिस्को लाइट है। ये सभी आप लोगों ने देखा ही होगा। इसमें ये बाहर का जो कवर है, ट्रांसपेरेंट कवर, ये मूव करता है और उसके अंदर LED लगा हुआ है, जिसके वजह से डिफरेंट पैटर्न आपको सीलिंग में या दीवार पे या ज़मीन पे दिखाई देता है। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर है क्या और क्या क्या खराबी इसमें हो सकती है और कैसे उसको हम लोग रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस बल्ब को हम लोग खोलते हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं ये 3 LED यहाँ पे है, 1, 2 और ये तीसरा। यहाँ आप देख सकते हैं इसके अंदर एक गियर्ड मोटर भी है। ये आपका 3 LED हो गया और ये पावर सप्लाई SMPS है। तो चलिए इसको पहले पावर देते हैं और चेक करते हैं इसमें क्या खराबी है। आप देख सकते हैं ये बल्ब तो LED बल्ब है, वो तो ग्लो कर रहा है, लेकिन ये मोटर ये मूव नहीं कर रहा है। इसके वजह से इसका बाहर का कवर है वो मूव नहीं कर रहा है। इस बल्ब की सारी खासियत इस कवर में है, जो लाइट को डिफ्रैक्ट कर देता है। उसके वजह से हम लोग को डिफरेंट पैटर्न दीवार पे दिखाई देता है। तो ये मोटर को हम लोग चेक करते हैं इसमें क्या खराबी है। आइए फिर से इसको पावर देते हैं। आप देख सकते हैं मोटर तो चल रहा है, लेकिन इसका जो ये मेन गियर है ये वाला, ये कटा हुआ है। इसको देख सकते हैं। जिसके वजह से ये मूव नहीं कर रहा है। तो इस तरह के मोटर को इसे बनाने के लिए नया लगाना होगा, या फिर हम लोग बिना इस मोटर का भी सेम इफ़ेक्ट जनरेट कर सकते हैं जो इस मोटर के मदद से होता है। उसके पहले हमें चेक करना होगा कि कितना वोल्टेज ये SMPS यहाँ पे दे रहा है। उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पॉजिटिव और नेगेटिव है। आइए वहाँ पे हम लोग वोल्टेज चेक कर लेते हैं मल्टीमीटर के मदद से। मल्टीमीटर में देख रहे हैं करीबन 10 वोल्ट ये SMPS यहाँ पे दे रहा है। हम लोग करेंगे क्या कि इस पूरे सिस्टम को हटा करके इसके जगह पे हम लोग ये मल्टी कलर LED को लगाएंगे।
इसमें ये सिर्फ सिंगल कलर नहीं है, ये मल्टी कलर एलईडी है। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये एलईडी है, मल्टी कलर है, खुद ब खुद अपना कलर चेंज कर रहा है। करना होगा इस एलईडी को इससे रिप्लेस करके हम लोग सेम इफ़ेक्ट जनरेट कर सकते हैं जो ये एलईडी और ये मोटर के मदद से हो रहा था। उसके लिए हमें इस पूरे सिस्टम को इसमें से हटाना होगा और एक जनरल पीसीबी, इस साइज का पीसीबी कट करके इसमें इस एलईडी को लगाना होगा। तो ये एलईडी कम पावर का है, तो हमें 3 या 4 इस टाइप के एलईडी को पैरेलल में जोड़ करके फिर आपस में सीरीज में लगाना होगा। तो आइए करके देखते हैं क्या होता है। तो पीसीबी को इस साइज का पहले काट लेते हैं। ये पीसीबी इसमें आराम से यहाँ पे आ सकता है। तो आइए इसमें इस एलईडी को सोल्ड करते हैं, फिर इसमें वापस लगाते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इस मल्टी कलर एलईडी को इस पीसीबी बोर्ड पे सोल्डिंग कर चुका हूँ। ये इसमें 3 एलईडी पैरेलल में जुड़ा हुआ है और ये 3 इस 3 के साथ सीरीज़ में है और ये 3 इस 3 के साथ सीरीज़ में है, यानी कि इसमें 3 एलईडी पैरेलल और सीरीज़ में जुटे हुए हैं। तो आइए इसको हम लोग इसमें कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसका पावर सप्लाई को इसमें से हम लोग अलग करते हैं। ये हमारा मोटर भी अलग हो गया और ये एलईडी भी। और इसमें इस पावर सप्लाई के साथ अपना इस एलईडी को कनेक्ट करते हैं। मैंने 3 एलईडी को इसलिए सीरीज में लगाया है क्योंकि ये इसमें पावर सप्लाई जो एसएमपीएस लगा हुआ है ये 10 वोल्ट का है। अभी मैं मल्टीमीटर से चेक करके आपको दिखा चुका हूँ। और ये जो बल्ब है, एक बल्ब 3.3 वोल्ट लेता है, तो हमें 3 वोल्ट बल्ब एलईडी बल्ब सीरीज में चाहिए 10 वोल्ट के लिए। तो आइए इसको कनेक्ट करते हैं। हमारा तैयार हो गया। तो आइए इसको चेक करते हैं। आप देख सकते हैं ये वही इफ़ेक्ट जनरेट कर रहा है जो ये मोटर के द्वारा किया जाता था। आइए इसके ऊपर इसका कवर लगा देते हैं। ये भी एक तरह का डिस्को लाइट बन गया जिसमें हम लोग मोटर यूज़ नहीं किए हैं, सिर्फ मल्टी कलर एलईडी यूज़ किए हैं। इसका इफ़ेक्ट आप दीवार पे देख सकते हैं। हम लोग चाहें तो पीसीबी बोर्ड की जगह इस सीडी का भी उपयोग कर सकते हैं। मैंने सीडी कैसेट को डिस्को लाइट के बल्ब के साइज़ के हिसाब से काट लिया है और उसके ऊपर ये 12 एलईडी ठीक उसी तरह से लगाया है जैसे मैंने पीसीबी बोर्ड पे लगाया था।
इसको भी आप लगा सकते हैं, इससे भी बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा। इसलिए क्योंकि इसमें एक जो सरफेस है सीडी का वो बहुत अच्छा रिफ्लेक्टर होता है, इसलिए लाइट और अच्छा डिस्को लाइट में ये आएगा।